मत करो। मम्मी मुझे रोको मत, जाने दो। अरे क्या हुआ ये तो बताओ। आजकल सबके पास कार है, बस मेरे पास ही नहीं है। मुझको कार दिलाओ वरना मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ। हाँ मम्मी, घर में एक गाड़ी तो होनी चाहिए। चलो गुस्सा मत हो, कार लेने चलते हैं। तो फिर उसके बाद मम्मी मुझको कार के शोरूम ले आई और यहाँ पर बहुत सारी नई नई गाड़ियाँ खड़ी थी। बाकी मैं भी इन्हीं गाड़ियों में से एक गाड़ी को पसंद करने लगा। लेकिन मम्मी यहाँ पर थोड़ी देर रुकी और जल्दी से मुझको पकड़ के वहाँ से एक खिलौने वाली दुकान पर ले आई। ये लो तुम्हारी नई कार।